जय हिंद दोस्तों। आज हम जिस टॉपिक को कंप्लीट करने वाले हैं वो है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है वो ड्रग डिस्कवरी में इतना पीछे क्यों है आज भी। जैसे कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मतलब कि जैसे कि चैट जीपीटी हो गया या फिर गूगल का जेमिनी है ना, और ट्विटर का ग्रोक है। ये सब इतना एडवांस हो चुके हैं, इनसे कुछ भी पूछो हर आंसर देते हैं। तो ये नई मेडिसिन क्यों नहीं बना पाते, ये कैंसर का इलाज क्यों नहीं ढूंढ पा रहे हैं। बात समझ में आ गई ना। मतलब कि जो भी हमारी एआई है वो इतना आज भी हर आंसर देने के बावजूद भी ये कोई नई मेडिसिन नहीं बना पा रही। फॉर एग्जांपल, ह्यूमंस ने करोड़ों रुपए का इन्वेस्टमेंट किया है मेडिसिन के अंदर में, अलग अलग तरीके से, कि बिलियंस ऑफ डॉलर इस्तेमाल किए, लेकिन आज भी हम ब्लड नहीं बना पाए ना। भैया आपने किसी फैक्ट्री में ब्लड बनते हुए देखा है कि वो यूएसए की टेक्सास में कहीं पे कोई कंपनी जो ब्लड बने, ऐसा तो नहीं होता है। हमें अगर हॉस्पिटल में ब्लड चाहिए तो ब्लड हॉस्पिटल वाला क्या कहता है, भाई पहले आप ब्लड जमा कराओगे तभी मैं मरीज को जो सेम ब्लड ग्रुप वाला खून है ना वो दूंगा, अदरवाइज मैं खून ही नहीं दूंगा। ऐसा होता ही नहीं होता, बिल्कुल होता है। मतलब कि ब्लड तो किसी फैक्ट्री में नहीं बन पा रहा है, और एआई इतना एडवांस हो गया तो ये ब्लड भी नहीं बना सकता है, ये कोई कोई नई मेडिसिन भी नहीं बना सकता है। बात समझ में आ गई। हम पढ़ेंगे इसके अंदर आर्टिकल में एरूम्स लॉ क्या होता है और क्यों ये क्रिएटिविटी गैप क्यों है यहाँ पे। मतलब कि चैट जीपीटी इमेजेस बना पा रहा है, फोटोज़ बना पा रहा है, वीडियो बना पा रहा है, कोई भी टेक्स्ट बना पा रहा है, लेकिन आज भी ये मेडिसिन नहीं बना पा रहा। तो ये गैप क्यों है क्रिएटिविटी में इसमें। ठीक है, हम सब कुछ पढ़ते हैं यहाँ पे। उससे पहले हमें देखना पड़ेगा कि कंटेक्स्ट क्या है। ठीक है ना, ये आर्टिकल क्यों बना है, और ये जो एआई मॉडल्स हैं, ए मॉडल कौन से, चैट जीपीटी वगैरह, ये नई ड्रग्स बनाने में इतनी दिक्कत क्यों होती है इन्हें, हम देखते हैं। 2020 में क्या हुआ ना, जैसे कि ओपन एआई एक कंपनी है जिसका प्रोडक्ट क्या है, चैट जीपीटी। आज हम चैट जीपीटी कौन सा इस्तेमाल करते हैं, 5.1 इस्तेमाल करते हैं। उसी तरह से अल्फ़ाबेट भी कंपनी है ना, गूगल वाली, उसका एक प्रोडक्ट इसको बोलते हैं डीप माइंड। डीप माइंड, और डीप माइंड का कौन सा वाला वर्जन था, अल्फा फोल्ड। अल्फा फोल्ड, ठीक है भाई। जैसे 5.1 इसका जैसे अल्फा फोल्ड करें, तो गूगल का एक अल्फा फोल्ड मॉडल था, उसने क्या किया कि प्रोटीन का एक 3D शेप बना दिया था। एक प्रोटीन था, प्रोटीन मतलब कि प्रोटीन का सिंपल भाषा में समझा जाए तो एक मेडिसिन का 3D मॉडल बना दिया। ठीक है ना। और ये जो परेशानी थी ना, मतलब ये जो प्रोटीन था ना उसको 3D मॉडल बना ही नहीं पा रहे थे हम। हमें कितना समय लगा, इंसानों को 50 साल लगे इस मॉडल को बनाने में। तो लोगों ने कहा यार कैसा करते हैं हम, कि हम एक बार एआई से भी पूछते हैं ना उसको कितना टाइम लगता है इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व करने में। इंसानों को 50 साल लगे थे, 50 साल लगे थे इस पजल को सॉल्व करने में। तो हमने पूछा कि गूगल का जो अल्फा फोल्ड है ना उसको कितना टाइम लगता है, तो उसने 10 सेकंड में बना के दे दिया। तो लोगों ने कहा भाई तो रिवोल्यूशन हो गया है, कि एआई तो अब कोई भी प्रोटीन, कोई भी मेडिसिन वगैरह बना सकता है। अब ये 3D शेप क्या होता है, मैं थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि कोई बैक्टीरिया है ना, कुछ ऐसा बैक्टीरिया होगा, भाई इसका कहीं ना कहीं तो मुंह होगा ना, ये भी तो खाता पीता होगा। ये बैक्टीरिया खाता पीता है, ठीक है। तो ये 3D मॉडल क्या होगा, जैसे कि हमने इस तरह का मॉडल बनाया, कि इसमें आगे एक सुई बना दी हमने। मेडिसिन कैसे काम करती है पहले मैं समझाता हूँ आपको। ये मेडिसिन है, ये बैक्टीरिया, हमने मेडिसिन के आगे सुई बनाई। ये सुई इस तरह से बनी होगी कि ये सीधे इसके मुंह को टारगेट करेगी और ये अंदर चली जाएगी, और अंदर जाकर के इसको किल कर देगी। समझ में आ गया, बैक्टीरिया किल हो जाएगा, ठीक है। तो किस तरह का शेप बना है, हम मॉडल कैसा बनाए, इसका शेप कैसा, ऑक्टागन बनाया है, राउंड बनाया है, कैसा बनाया है। तो ये जो परेशानी थी ना, 50 साल से ह्यूमन परेशान हो रहे थे, 50 साल में इसका सोल्यूशन बना था कि ये प्रोटीन को किस तरह से बनाए। लेकिन कोई प्रॉब्लम होगी, उसको 50 साल लगे हमें ह्यूमन्स को बनाने में। लेकिन एआई ने क्या किया कि 10 सेकंड के अंदर ही वो मॉडल बना के दिया कि आप ऐसा मॉडल बनाओगे तो इस तरह से बैक्टीरिया को वो मार देगी। बात समझ में आ गई सर। तो क्या हुआ, लोगों को लगा ये रिवोल्यूशन हो गया। तो फार्मा कंपनी, ये 2020 की बात है, फार्मा कंपनी ने एआई के अंदर बिलियंस ऑफ डॉलर लगाए। जैसे कि हमारे यहाँ पे बहुत सारी फार्मा कंपनी, ल्यूपिन है, सिप्ला, इन सब ने भी करोड़ों रुपए लगाए कि यार की अगर तो एआई तो कुछ भी बना सकता है भाई, ये तो कोई भी मेडिसिन बना सकता है। तो फार्मा कंपनी ने बिलियंस ऑफ डॉलर लगाए यहाँ पे। लेकिन 5 साल हो गए इस बात को, 2020 में ये अल्फा मॉडल ने काम किया था, 2025 अब चल रहा है, लेकिन आज भी कोई भी नई मेडिसिन नहीं बनी है। किसी भी फील्ड में कोई नई मेडिसिन, ना कैंसर का इलाज आया है, ना एड्स का इलाज आया है, ना ब्लड बन पाया, कुछ भी नया नहीं बन पाया। और जबकि भाई अल्फा मॉडल ने तो 5-10 सेकंड के अंदर ही एक प्रॉब्लम को सोल्व कर दिया था, और हमें ह्यूमन को 50 साल लगे थे। तो हमें तो लगा कि नहीं नहीं यार, कि एआई तो इतना फास्ट है, तो ये तो ब्लड भी बना देगा, कैंसर का इलाज भी कर देगा, लेकिन एआई कुछ भी नहीं कर पाया। ठीक है। तो ये एक तरह का पैराडॉक्स है ना, कि एक जगह तो जहाँ 50 साल लगे थे ह्यूमंस को, वो अल्फा मॉडल ने सिर्फ 10 सेकंड में कर दिया। लेकिन आज भी तो कंपनियों ने अल्फा मॉडल जैसे मॉडल्स में करोड़ों रुपए लगाए, लेकिन ना वो कैंसर का इलाज निकाल पाए, ना एड्स निकाल पाए, ना ब्लड बना पाए, कुछ भी नहीं कर पाए। ये एक तरह का पैराडॉक्स है या नहीं, बिल्कुल है। एक जगह 10 सेकंड में काम कर रहा है, और एक जगह पे कैंसर का इलाज नहीं कर पा रहा है। बात समझ में आ गई सर। ये एक तरह का पैराडॉक्स हो। इस पैराडॉक्स को कौन एक्सप्लेन करता है, एरूम्स लो कहता है। एरूम्स लो क्या कहता है,
एरम्स लॉ मोरिस लॉ का बिल्कुल अपोजिट होता है। कैसा होता है? मोरिस लॉ क्या कहता है कि आने वाले टाइम पे कंप्यूटर और फास्ट बनेंगे और चीप होते जाएंगे और सस्ते होते जाएंगे और छोटे होते जाएंगे। बिल्कुल सही बात है भाई। पहले कंप्यूटर का सीपीयू इतना बड़ा आता था, आज एप्पल का मैक मिनी इतना सा आता है, छोटे सा आता है। तो ये और जो मोरिस लॉ ने कहा था वो सच होता जा रहा है कि वो फास्ट भी होंगे, चीप भी होंगे और साइज में भी छोटे होते जाएंगे। लेकिन एरम्स का लॉ क्या कहता है कि ड्रग बनाना हर डिकेड में और मुश्किल हो जाएगा और महंगा हो जाएगा। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। ऐसा क्यों हो रहा था कि अगर जैसे कि पहले हम $1 बिलियन लगाते थे ना, तो एक नई ड्रग आराम से बन जाती थी। कोई भी अगर जैसे कि हमें बुखार की टैबलेट चाहिए ना, या फिर हमें सर दर्द की चाहिए, पेट दर्द की, तो पहले अगर 1 बिलियन या 2 बिलियन पैसा लगाते तो आराम से हमारे पास इतनी रिसर्च हो जाती थी कि हम इजीली नई मेडिसिन बन जाती थी। लेकिन आज के ज़माने पे $10 बिलियन भी लगा दिया तो भी हमें कैंसर का इलाज नहीं मिला, एड्स का इलाज नहीं मिला, ब्लड नहीं बन पाया, कुछ भी नहीं हो पा रहा है। तो मोरिस लॉ बिल्कुल सही कह रहा है कि जितना आप एडवांस होते जाएंगे ना, उतनी नई नई बीमारी आएगी और उनका इलाज निकालना और डिफिकल्ट हो जाएगा। बिल्कुल सही बात है। ऐसा क्यों हुआ? पहले 1 बिलियन पे सॉरी नई मेडिसिन क्यों बन जाती थी? क्योंकि 1970s में जो बायोटेक्नोलॉजी वो नई नई थी। प्रिमिटिव मतलब बिल्कुल नया नहीं आता उस समय पे। बहुत सारी बीमारियां थी और उस समय पे इलाज थे ही नहीं, तो कम पैसा लगा, इलाज निकल गया छोटी छोटी बीमारियों का। लेकिन बड़ी बड़ी बीमारी आज भी चल रही है और नई नई बीमारियां आ रही है, जैसे कोरोना वायरस बिल्कुल अलग से बीमारी आ गई और डिस्कवरी और ज़्यादा होगी। सही बात है। मतलब कि आज सुपर कंप्यूटर है, जेनोमिक्स की आ गया, जेनो मतलब कि हम जीन्स को स्टडी कर सकते हैं, एआई आ गया है, रोबोटिक्स लैब आ गया है। सब होने के बाद भी हम ड्रग डिस्कवरी में बिल्कुल पीछे हो चुके हैं। मतलब कि नई ड्रग्स वगैरह बनना, नई मेडिसिन बनना बहुत धीरे हो चुका है आज भी। बिल्कुल सही बात है। कोर प्रॉब्लम क्या है कि टेक्नोलॉजी तो बहुत आगे बढ़ गई, लेकिन हमारी जो बायो कॉम्प्लेक्सिटी है, मतलब कि परेशानियां है ना, हमारी जो नई नई बीमारियां वो भी बढ़ती जा रही है। जैसे कोरोना वायरस अचानक से आ गया और बिलियंस ऑफ डॉलर्स लगे तब जाके हमारी एक मेडिसिन बनी। सही बात है। मतलब कि हमारी जो ड्रग की जो सक्सेस है वो कम होती जा रही है। क्यों? नई नई बीमारियां आ रही है, नई नई बायोलॉजिकल कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती जा रही है। मतलब कि इसको सिंपल भाषा में समझेंगे तो बीमारियां, नई नई बीमारियां आ रही है। एआई की लिमिटेशन क्या है? एआई परेशान किस बात से? ये क्या करता है ना, क्वांटिटी को बढ़ा देता है कि क्वालिटी को नहीं बढ़ाता है। मैं समझाता हूँ। अगर आप चैट जीपीटी में कोई क्वेश्चन पूछोगे पूछोगे कि मुझे एक बेस्ट आंसर दो कि महात्मा गांधी, हाँ, इंडिया को फ्रीडम कैसे दिला पाए। अगर आप ये पूछोगे ना कि हम चैट जीपीटी से कि हमें मुझे बेस्ट आंसर दो कि महात्मा गांधी ने इंडिया को फ्रीडम कैसे दिलाई, तो आंसर दे देगा आराम से। लेकिन लास्ट में ना एक ऐसा साइन आता है, आता ही नहीं आता। आप जैसे उसको क्लिक करेंगे तो एक नया आंसर आ जाएगा, फिर वापस से साइन आएगा। आप देखना इस बार चैट जीपीटी देखना, तो जैसे इस पे क्लिक करो एक नया आंसर आ जाएगा। मतलब कि ये खूब सारे आंसर दे रहा है। अरे भाई, मैंने तो आपसे पूछा था बेस्ट आंसर दो, लेकिन ये हर बार नया आंसर देता है, हर बार नया आंसर देता है, हर बार नया। ये क्वांटिटी को बढ़ा देता है। मुझे क्वांटिटी नहीं चाहिए आपकी, मुझे बेस्ट मतलब कि एक ही आंसर चाहिए था और वो एक आंसर ही सबसे क्वालिटी में सबसे बेस्ट हो। एआई की परेशानी क्या है कि ये क्वांटिटी में हो जाता है, ये बहुत ज़्यादा आंसर देता रहता है, देता रहता है और क्वालिटी बिल्कुल भी नहीं देता है। समझ में आ गया ना? मैंने बेस्ट पूछा तब भी ये 10 आंसर दे देगा, 1000 आंसर दे देगा। मैं जितनी बार इसको क्लिक करता जाऊँगा ना, ये नए आंसर के लिए हर बार नया आंसर देता जाएगा। तो ये क्वालिटी तो दे ही नहीं पा रहा है, तो सिर्फ क्वांटिटी क्वांटिटी दिया जा रहा है। बात समझ में आई नहीं? परेशानी कहाँ हो रही है कि इसका बेस्ट पूछने के बाद भी बेस्ट आंसर नहीं देता है ये कभी भी। ठीक है। ड्रग डिस्कवरी का रियल प्रोसेस क्या है, हम थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं कि हर ड्रग एक सिंपल चीज़ से स्टार्ट होता है। वो ये होता है कि अगर हम ये प्रोटीन बॉडी में डालेंगे या फिर ये हम दवाई बॉडी में डालेंगे तो ये डिसीज़ को कैसे सुधारेगा, कि ये जो बैक्टीरिया है या वायरस है उसको कैसे मारेगा। बस यही परेशानी है। क्या है कि हम बॉडी में अगर कोई मेडिसिन खाएंगे तो ये मेडिसिन अंदर जाके काम कैसे करेगी, ये एक छोटी सी हाइपोथेसिस होती है। बस यही तो क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करना है मेडिसिन के अंदर में, मेडिसिन लाइन में। इसको बोलते हैं हाइपोथेसिस जनरेशन। सही बात है कि हम मेडिसिन खाएंगे तो अंदर कैसे काम करेगी, बस यही तो होता है। मेडिकल लाइन यही तो है। एआई का इशू क्या है? एआई क्या करता है? बिलियंस ऑफ पॉसिबल मॉलिक्यूल्स को जनरेट करता है। मतलब कि बिलियंस ऑफ आंसर देता है कि ये मेडिसिन अंदर जाएगी तो ये भी कर सकती, ये वो भी कर सकती, वो भी कर सकती। नहीं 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 नहीं, मैंने आपसे बिलियंस आंसर नहीं पूछे थे, मैंने आपसे एक बेस्ट आंसर पूछा था। वो बेस्ट आंसर कभी नहीं देता है। क्यों? क्योंकि चैट जीपीटी में ये वाला चीज़ आती है, जैसे इसको क्लिक करेंगे कटाक दबाएंगे नया आंसर आ जाएगा। फिर वापस ये पूछेगा कि यहाँ पे वापस नया आंसर चाहिए क्या, जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे नया आंसर आ जाएगा। बिलियंस ऑफ पॉसिबल आंसर देगा ये। मुझे वो नहीं चाहिए थे, मुझे एक बेस्ट आंसर चाहिए था। ये बिलियंस ऑफ पॉसिबल इंटरेक्शन को प्रेडिक्ट करता है। ये तो मुझे चाहिए ही नहीं भाई, मुझे बिलियंस ऑफ पॉसिबल आंसर नहीं चाहिए, मुझे एक बेस्ट आंसर चाहिए था। और एआई कभी भी ये चीज़ नहीं देता है। ठीक है, ये परेशानी समझ में आ रहा है ना क्या हो रहा है? ठीक है। लेकिन क्या है ना कि एआई जो ये हाइपोथेसिस है कि मेडिसिन अंदर जाएगी तब क्या करेगी, इसका ये
क्वांटिटी बढ़ा देता है। सही बात है, आंसर ही आंसर, आंसर ही आंसर, आंसर दे जा रहा है। मैं एक बेस्ट आंसर पूछता हूँ, लेकिन ये बेस्ट आंसर कभी नहीं देता है, ये बिलियंस ऑफ आंसर देता है। मुझे ये थोड़ी चाहिए, ये तो मेरे को ऑलरेडी पता था, ये तो हमारे माइंड में भी चलता रहता है कि कुछ ना कुछ तो करेगी मेडिसिन जाएगी, तो हमें तो बेस्ट आंसर देता है, लेकिन एआई कभी भी बेस्ट आंसर नहीं देता है। और ह्यूमन साइंटिस्ट होता है ना, वो क्या करता है, हाइपोथेसिस को क्वालिटी डिसाइड करता है। सही बात है भाई, जितने भी आज डिस्कवरी हुई है मेडिसिन की, वो सारी की सारी ह्यूमन ने तो की ना, ह्यूमन साइंटिस्ट ने की। तो इनके माइंड में भी बिलियंस ऑफ आंसर थे, लेकिन इन्होंने क्या किया कि 5 या 6 बेस्ट आंसर को निकाल के रखा। फिर 10-20 साइंटिस्ट मिले होंगे, उनमें से इन्होंने 5 में भी एक बेस्ट आंसर को निकाल के रखा और उससे मेडिसिन को बनाई। समझ में आ गया? मतलब कि एआई यहाँ पे फेल हो रहा है। क्यों? एआई कभी भी बेस्ट आंसर नहीं निकाल रहा है। ह्यूमन साइंटिस्ट 5 और 6 बेस्ट आंसर को निकाल रहा है, फिर ये वापस ट्राई करता है, उनमें से एक बेस्ट आंसर निकल जाता है और इससे मेडिसिन बन जाती है। बात समझ में आ गई? मतलब कि एआई क्या करता है कि रैंडमली बहुत सारे आइडिया देता रहता है। सही बात है, उनमें से 99.9999% काम ही नहीं करते हैं। अगर आपने बिलियन आंसर दे दिया, उनमें से एक ना एक तो वर्क करेगा ना। अब मैं बिलियन को संभालने थोड़ी बैठूंगा, इससे बड़े तो ह्यूमन साइंटिस्ट है। वो कम से कम वो उसके माइंड में बिलियंस ऑफ आंसर चलते हैं, लेकिन वो 5-6 बेस्ट आंसर को निकाल के रख देता है, फिर वापस ट्रायल करता है, उनमें से एक आंसर निकल जाता है, बस उससे मेडिसिन बन जाती है। मतलब कि एआई यहाँ पे काम नहीं कर रहा है, ह्यूमन साइंटिस्ट आज भी बहुत बेटर है उनसे। रूट कोज क्या है? एआई क्या करता है, ये एक पैटर्न मशीन है, मतलब कि आंसर ही आंसर, आंसर ही आंसर, आंसर ही दिया जाता है। ठीक है ना? लेकिन ड्रग डिस्कवरी कैसे होती है? ये आउट ऑफ द पैटर्न क्रिएटिविटी होती है। मतलब कि आपको पता है पेनिसिलिन कैसे बनी थी? पेनिसिलिन कैसे बनी थी? मिस्टेक से बनी थी, गलती से बन गई थी पेनिसिलिन। जो दुनिया में फर्स्ट एंटीबायोटिक थी, वो गलती से बनी थी। आपको याद हो तो उसकी, चलो अगर आप कमेंट लिखेंगे तो मैं पूरी स्टोरी सुनूंगा, बहुत अच्छी स्टोरी उसकी। उसमें क्या था, जो साइंटिस्ट थे ना, वो एक डिश थी, पेट्री डिश थी, उसको साफ करना भूल गए थे बस। अगर वो उस दिन साफ कर देते ना, उस डिश को, उस प्लेट को साफ कर देते ना, तो आज पेनिसिलिन नहीं बन पाती, एंटीबायोटिक दुनिया में होती नहीं आज के ज़माने में। वो गलती से भूल गए थे उस बर्तन को साफ करना, तो पेनिसिलिन बन गई थी। इसकी स्टोरी लिखोगे कमेंट में तो पूरी समझाऊंगा। तो ड्रग डिस्कवरी कैसी होती है? आउट ऑफ द पैटर्न होती है, ये अचानक से होती है। आप लाइन बाय लाइन बाय लाइन बाय ऐसे नहीं बनती वो, अचानक से एक्सीडेंट से हो जाती है कभी कभी डिस्कवरी। और एआई क्या करता है? एआई को तो भाई जैसे कहोगे ना वैसे काम करे, पैटर्न से काम करता है, और पैटर्न से तो कभी आंसर बन ही नहीं पा रहा है। ठीक है, ह्यूमन रिसर्चर जो होते हैं, ह्यूमन साइंटिस्ट, वो गट फीलिंग से काम करते हैं। बिल्कुल सही बात है। वो कभी कभी रिस्की आइडिया भी ट्राई करते हैं, वो कभी कभी रूल्स को भी तोड़ देते हैं। सही बात है, वो कभी कभी एनिमल पे भी ट्राई कर लेते हैं। भाई खुद की बॉडी से बढ़िया तो यही है ना कि एनिमल से काट ले दो। ये ह्यूमन रिसर्चर की बात है, मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू नहीं दे रहा हूँ, उनका पॉइंट ऑफ व्यू दे रहा हूँ। कुछ अनयूजुअल मिक्स करके देखते हैं, मतलब कि कोई ये केमिकल है ना, वो सोचते हैं यार कि बिगड़ तो रही है, दूसरा केमिकल डाल के देखते हैं, और कभी कभी उससे आंसर सही बन जाता है, हमारा सही मेडिसिन बन जाती है। कभी कभी एक्सीडेंट से सीख लेते हैं। हाँ सही बात है, बहुत सारी मेडिसिन ऐसी है जो कि गलती से बन गई थी, लेकिन वहाँ जो बन गई। लेकिन एआई कभी गलती नहीं करेगा, एआई पैटर्न से चलेगा। जैसे उसको हम प्रॉम्प्ट देंगे, वो वैसे ही काम करता जाएगा। और और अगर हम उसको प्रॉम्प्ट दे के काम करेंगे तो हम खुद ही कर लेंगे ना, एआई की नीड ही क्या थी? हम तो ये चाह रहे थे कि एआई खुद से सोचना स्टार्ट करे, लेकिन एआई खुद से नहीं सोच रहा है। जैसे हम डाटा देते हैं वैसे काम करता है। तो हम डाटा दे रहे हैं तभी वो काम कर रहा है ना, तो हम खुद ही कर लेंगे ना, फिर एआई का नीड क्या रही है वहाँ पे? ये चीज़ बताना चाह रहा है। ठीक है, तो एआई ये सब कुछ नहीं कर पा रहा है, ये रिस्की आइडिया नहीं समझ पाता है, ये कोई रूल नहीं तोड़ पाता है, कभी कोई अनयूजुअल मिक्स नहीं करता, मतलब दो केमिकल को गलती से मिक्स नहीं करता है कभी भी, और कभी भी एक्सीडेंट नहीं करता है। अगर ये आउट ऑफ द बॉक्स चीज़ें नहीं करेगा, तो ड्रग डिस्कवरी नहीं होगी, नई मेडिसिन नहीं बनेगी। सही बात है। एआई ब्रिलियंटली काम करता है या नहीं करता, वो हम देखते हैं। अल्फा फोल्ड जो था ना, जो गूगल वाला था, जिसने वो 50 साल की प्रॉब्लम को 10 सेकंड में सोल्व कर लेता, अल्फा फोल्ड ने काम किया था। मतलब अल्फा फोल्ड ने जो 50 साल से हम सोल्व नहीं कर पा रहे थे, उसको इसने 10 सेकंड में सोल्व कर लिया था। वो क्यों किया था, हम देखते हैं। क्यों किया था? क्योंकि प्रॉब्लम फिक्स थी कि प्रोटीन का शेप क्या होगा। बात समझ में? भाई हमें कैंसर का सॉल्यूशन संभालना है, कैंसर की मेडिसिन कैसे बनेगी, ठीक है ना? तो पहले हम उसको डाटा नहीं दे पाएंगे ना, क्यों? क्योंकि कैंसर का जो सॉल्यूशन है उसका डाटा हमारे पास ही नहीं है, हमें नहीं पता कैंसर का सॉल्यूशन क्या है। तो हम एआई को डाटा कैसे दें? मैं पहले बैठ करके हम उसको प्रॉब्लम क्या समझाएं एआई को? बात समझ में आ गई ना? थोड़ी थोड़ी आ गई होगी। सेकंड, बड़ा और क्लीन डाटा सेट था हमारे पास में। देखो जो ये प्रॉब्लम थी ना, इसको ह्यूमन 50 साल में सोल्व कर लिया था, ठीक है ना? तो एआई को ये 50 साल को सोल्व करने, इसको एआई को क्या दिया था? इसका आंसर भी दिया था, प्रॉब्लम भी दी थी, इसको सारा का सारा डाटा भी दिया, सब कुछ इसको प्रोवाइड करे, इसको आंसर प्रोवाइड किया, तब जाके इसने 10 सेकंड में सोल्व किया। मतलब कि एआई को मैं ऐसा कहूँ ना कि जो कैंसर का सोल्यूशन लेके आते कभी आंसर नहीं निकाल पाएगा। क्यों नहीं निकाल? क्योंकि इसने 10 सेकंड में इसलिए आंसर निकाला क्योंकि हमने इसको आंसर भी बताया, प्रॉपर क्वेश्चन भी बताया, सारा का सारा डाटा दिया, तब इसने 10 सेकंड में काम किया। ये कैंसर क्यों नहीं संभाल पा रहा? क्योंकि हम इसको आंसर नहीं दे पा रहे ना, हमें नहीं पता ना कौन सी मेडिसिन है, तो हम इसको एआई को बता ही नहीं पा रहे हैं। तो एआई कभी भी उसका सोल्यूशन लेके नहीं आ पा रहा। मेरी बात समझ में आ रही नहीं आ रही यहाँ पे? ठीक है, आ रही होगी थोड़ी थोड़ी। तो हमने क्या किया, अल्फा मॉडल को करेक्ट आंसर बताया था,
कि भाई ये करेक्ट आंसर है, अब तुम संभाल के देखो, तो उसने 10 सेकंड में कर दिया। सही बात है। बायोलॉजी का एक सेगमेंट हाईली प्रेडिक्टेबल था, मतलब कि हमने वही क्वेश्चन पूछा एआई से जिसका आंसर हमें पता था, और हमने वो आंसर ही बताया था, हमने सारा डाटा भी दिया था, हमने एक बिल्कुल परफेक्टली क्वेश्चन पूछा जैसे कि भाई ये करना है, अब बताओ क्या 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 होगा, तो उसने आंसर हमें निकाल के दे दिया। लेकिन हमें पता ही नहीं कैंसर के बारे में कि कैंसर का प्रॉब्लम क्या है, कैंसर किससे बन रहा है, कैसे बन रहा है, कब बन रहा है, हमें पता ही नहीं है। हमें पता ही नहीं इसकी मेडिसिन क्या है, तो हम एआई को बता ही नहीं सकते। हम अगर सारी चीज़ें एआई को नहीं बताएंगे तो एआई कभी भी आंसर नहीं बना पाएगा। क्यों? क्योंकि आउट ऑफ द बॉक्स नहीं सोचता है, ये अचानक से कोई रैंडम चीज़ें नहीं सोचता है। ठीक है, एआई प्रेडिक्टेबल वर्ड में ही किंग है, मतलब कि एआई को जब हम आंसर बता देते हैं ना, ये तभी होशियार है, अदरवाइज ये बिल्कुल एक बेवकूफ़ी है। ठीक है, ड्रग डिस्कवरी अनप्रिडिक्टेबल वर्ड है, बिल्कुल सही बात है। जो भी पेनिसिलिन बनी थी वो तो अचानक से बनी थी, गलती से बनी थी, हमने वो बर्तन नहीं धोए, अचानक से बन गई। ठीक है, अगर बर्तन धोते थे तो आज तक हमारे पास एंटीबायोटिक नहीं होती। ड्रग डिस्कवरी एक्सट्रीमली अनसर्टेन है, बिल्कुल सही बात है। ये वैसे ही जैसे अगर किसी एआई को अगर मैं कहूँ कि जाओ इंडिया में किसी रैंडम गांव में फ्यूचर विराट कोहली को ढूंढ के लेके आओ, तो लेके आ पाएगा? कभी नहीं लेके आ पाएगा। कोई फिक्स रूल नहीं है, कोई नॉन आंसर नहीं है, प्योर ट्रायल है, एरर है और लक है, और ये तीनों चीज़ें एआई कभी नहीं करता है। एआई जब काम करेगा जब इसको हम ट्रेन करेंगे। ट्रेन कैसे करेंगे? डाटा दे करके। समझ में आया? बिल्कुल आ गया सी। क्रिएटिविटी, केओस और रैंडमनेस ये तीनों के तीनों एआई में नहीं होते। सही बात है, एआई में क्रिएटिविटी नहीं है, बिल्कुल नहीं। क्रिएटिविटी आप ये मत समझना कि आप फोटोज़ बनाने वाले में, ठीक है ना, अगर वो नए फोटोज़ बना के दे रहा है ना, तो मतलब कि उसके डाटा में कहीं ना कहीं वो फोटोज सेव थी, या फिर वो 2 फोटोज़ थी अलग अलग, उनको उसने जोड़ करके एक नई फोटो बना दी। समझ में आया नहीं आया? तो ये दोनों फोटोज़ की डाटा में होनी चाहिए, अदरवाइज तीसरी फोटो कभी नहीं बन पाएगी। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ गई सर। हिस्ट्री में सबसे बड़ी मेडिसिन है ना, एक्सीडेंट से डिस्कवर हुई थी, जैसे कि मैंने पेनिसिलिन कहा कि साइंटिस्ट पेट्री डिश को साफ करना भूल गया था। पेट्री डिश मतलब एक बर्तन था, उसको साफ करना भूल गया। आप कमेंट लिखेंगे तो स्टोरी बताऊंगा। तो बाद में क्या हुआ, पेनिसिलिन पूरी बन गई थी। ऐसा ही इंसुलिन से हुआ है। इंसुलिन भी एक मेसी डॉग एक्सपेरिमेंट था, वो रैंडम था, और एक एक डॉग पर एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, हमें अचानक से इंसुलिन मिल गई, और आज वो इंसुलिन हमारे डायबिटीज़ में बहुत काम आती है। पैरासीटामोल पूरी दुनिया जानती है, ये भी एक, देखो किस तरह से बनी थी, नोटबुक को गलती से पढ़ लिया था, मतलब एक लाइन कुछ लिखी हुई थी ना, तो जो साइंटिस्ट है ना, उन्हें इस लाइन को गलती से पढ़ लिया था। जैसे कि ऐसे लिखा था कि राम एक लड़का है, ये लिखा हुआ था, लेकिन उन्होंने क्या पढ़ दिया, राम एक लड़की है, और इस हिसाब से इन्होंने काम करना स्टार्ट किया, पूरा गलत पढ़ लिया इन्होंने, और गलत पढ़ के इन्होंने काम किया, तो लास्ट में पैरासीटामोल बन गया। मतलब कि ये मिस्टेक से हुई, ये गलती से साफ करना भूल गई थी, ये एक रैंडम एक्सपेरिमेंट था। और मेटाफॉर्फिन जो कि डायबिटीज़ में काम आती है, ये फ्लू के लिए बनाई थी। फ्लू होती है ना, जैसे कि हमें सर्दी जुकाम वगैरह हो जाता है, या फिर स्वाइन फ्लू वगैरह, वैसे में बनाई थी है, लेकिन ये काम किस में आती है, डायबिटीज़ में काम आती है। ठीक है, मतलब कि चारों बड़ी मेडिसिन दुनिया की, वो चारों गलती से बनी थी। क्या एआई कभी गलती करेगा? नहीं करेगा। एआई तो बिल्कुल परफेक्ट है, कभी गलती नहीं करेगा। आउट ऑफ द बॉक्स कभी सोचेगा ही नहीं, तो नई मेडिसिन कभी बनेगी नहीं। ठीक है, ड्रग इनोवेशन में लक, क्यूरियोसिटी और मिस्टेक्स बहुत इंपॉर्टेंट होती है। मिस्टेक्स बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये चारों मेडिसिन मिस्टेक से बनी थी। ठीक है, आज के जो रिसर्च रूल्स हैं, जो दुनिया में स्टेब्लिश WHO वगैरह ने जो रूल्स वगैरह बनाए हैं ना, वो हाईली रेगुलेटेड है, मतलब कि बहुत स्ट्रॉन्ग, बहुत स्ट्रिक्ट है, हाईली एक्सपेंसिव है। सही बात है। क्यों? क्योंकि पहले तो हम एनिमल पे भी एक्सपेरिमेंट कर सकते थे, लेकिन अब ह्यूमन ट्रायल करना पड़ता है, ह्यूमन ट्रायल बहुत महंगा होता है। सेकंड, रिस्क टेकिंग बिल्कुल भी अलाउ नहीं है। सही बात है। आप इस तरह के कोई भी मेडिसिन को टेस्ट नहीं कर सकते हो जिससे कि रिस्क हो, जान जाने खतरा हो। तो मतलब कि हम नई मेडिसिन बना ही नहीं पा रहे हैं इस चक्कर में। मेसी साइंस का स्कोप बिल्कुल जीरो हो गया। मेसी मतलब कि रैंडमनेस, ये मिला दिया वो मिला दिया, ऐसा कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं। जब तक आप देखो, यहाँ पे मिस्टेक नहीं होती तो हमने मिस्टेक करके ही मेडिसिन बनाई थी, लेकिन यहाँ पे मिस्टेक का स्कोप खत्म कर दिया। इसलिए एक्सीडेंटल ब्रेक थ्रू, मतलब एक्सीडेंटल ब्रेक थ्रू का मतलब होता है डिस्कवरी। एक्सीडेंटल डिस्कवरी जो है वो आज कम होती जा रही है। क्यों? क्योंकि ये रूल्स बहुत टाइट हो गए। ठीक है, और ह्यूमन साइंटिस्ट ही नहीं बना पा रहे हैं, तो वो डाटा ही नहीं दे पाएंगे एआई के अंदर में, तो एआई तो बिल्कुल वेस्ट है यहाँ पे। ठीक है भाई, एआई का फंडामेंटल लिमिट्स क्या है, वो कहाँ कहाँ पे काम नहीं कर सकता, वो हम देखते हैं। एआई कहाँ क्या नहीं कर सकता है, वो कुछ एक नई बायोलॉजिकल आइडिया नहीं सोच सकता है। वो ये नहीं सोच सकता कि कैंसर का रूट क्या है। अगर रूट समझ में आ जाएगा तो हम रूट से धीरे धीरे जाएंगे, तो हमें इसका एंड भी समझ में आ जाएगा कि ये यहाँ पे ख़त्म होगा। हमें तो एआई कभी भी एक नया बायोलॉजिकल आइडिया नहीं सोच सकता है, कुछ भी गैस नहीं करता है, आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग, मतलब कि बिल्कुल एक अटपटा सा कुछ नया नहीं सोच सकता है। कोई रूल को ब्रेक नहीं कर सकता है, कोई क्रेजी रिस्की एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकता है अपने मशीन के अंदर में। सही बात है। कोई
रेयर एक्सीडेंट यहाँ पे होने का काम ही नहीं है, क्योंकि एआई तो परफेक्ट है, जो परफेक्ट है वो एक्सीडेंट करेगा ही नहीं, तो नई कोई डिस्कवरी होगी नहीं। और ये एक साइंटिस्ट की तरह कभी नहीं सोच सकता, बिल्कुल सही बात है। मतलब कि ये आउट ऑफ द बॉक्स, आउट ऑफ द बॉक्स क्या होता है, अटपटा, कुछ अटपटा नहीं सोच सकता है। अटपटा नहीं सोच पाएगा तो नई मेडिसिन नहीं बनेगी, ये कहने का मतलब है। एआई को क्या चाहिए, क्लियर क्वेश्चन होना चाहिए। अल्फा फोल्ड जो गूगल का था, उसने क्यों आंसर दिया 10 सेकंड में, क्योंकि हमने इसको आंसर भी दिया, परफेक्ट क्वेश्चन भी दिया, सारा डाटा भी दिया, तब जाके इसने आंसर 10 सेकंड में बनाया। अदरवाइज इसको 50 साल क्या 100 साल लगे तभी आंसर नहीं बना पाता। ठीक है, एआई को क्या चाहिए होता है, क्लियर क्वेश्चन लेके आओ उसके पास में, क्लियर क्वेश्चन बताओ, क्लीन डाटा सेट दो, मतलब इसको प्रॉपर डाटा दो हर एक चीज़ का, कि इसके बाद ये होगा, इसके बाद ये, तब जाके आंसर करेगा ये। नॉन करेक्ट आंसर दो इसको, पहले आंसर बताओ कि ये इसका आंसर है, तब जाके आंसर करेगा। और स्टेबल रूल्स हो, तब जाके एआई को चाहिए, अदरवाइज एआई काम ही नहीं करेगा। तो अगर हमारे पास करेक्ट आंसर होगा तो हम एआई की नीड क्यों करेंगे। अगर हमें कैंसर का इलाज मिल गया तो फिर एआई की नीड क्या है, हमें कोई नीड नहीं है। मतलब कि एआई ड्रग डिस्कवरी नहीं कर पा रहा है, समझ में आई ना। हम सोचते हैं ना यार कि हम चैट जीपीटी से पूछते हैं हर कुछ बना देता है, तो ये कैंसर का इलाज भी कर देगा, नहीं कर पाएगा। क्यों नहीं कर पाएगा, क्योंकि इसको करेक्ट आंसर चाहिए पहले तो, तब जाके आंसर बताएगा। ठीक है, और ड्रग डिस्कवरी में अनक्लियर क्वेश्चन है, सही बात है, हमें पता ही नहीं कैंसर कैसे बन रहा है, इसको ख़त्म कैसे करें, क्वेश्चन अनक्लियर है। सेकंड, डर्टी डाटा है, मतलब कि हमारे पास क्लीन डाटा थोड़ी ना है कि भाई कि कैंसर ऐसे स्टार्ट होता है, फिर ये ऐसे डेवलप होता है, फिर ये इस तरह से फैलता है, हमें कुछ नहीं पता है, हमें कोई डाटा नहीं है हमारे पास में। नो नोन आंसर, हमें कैंसर का इलाज पता ही नहीं है, तो हम बताएंगे उसको। और अनप्रेडिक्टेबल बायोलॉजी है, पूरा का पूरा ये अननोन वर्ड ही है, हमें पता ही नहीं क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो एआई को कैसे बताएं हम कि क्या आंसर है क्या क्वेश्चन है, तो एआई तो कभी यार डिस्कवरी कर ही नहीं सकता, मतलब कि पूरा मिसमैच कंप्लीट है यहाँ पे। एआई यूज़फुल का है, तो मतलब एआई को हम कहीं यूज़ नहीं कर सकते, बिल्कुल कर सकते हैं। मॉलिक्यूल को स्क्रीनिंग में, मॉलिक्यूल स्क्रीनिंग मतलब कि भाई कि अगर हमने, जैसे कि ये मॉडल बना हुआ है, ठीक है ना, आई एम सॉरी, अगर जैसे कि मैंने कोई मेडिसिन बनाई जिसका ये मैंने मॉडल बनाया है, ठीक है ना, तो ये मॉडल किस किस वाले बैक्टीरिया को जल्दी किल कर देगा। हमें जैसे कि हमने लाखों मॉडल होना है इससे, ऐसे मॉडल बनाया, एक ऐसा मॉडल बनाया, हेक्सागोन बनाया, एक हमने राउंड बनाया। हमने कहा यार कि बताओ कि अगर मुझे ये वाला बैक्टीरिया मारना है तो बताओ कि कौन सा वाला मॉडल परफेक्ट है, तो ये 1 सेकंड में आंसर दे देगा, समझ में आ गया ना यहाँ। लेकिन पहले मुझे सारे के सारे मॉडल इसको बना के बताने पड़ेंगे, और हमें बैक्टीरिया का मॉडल भी देना पड़ेगा कि कैसा बैक्टीरिया, तब जाके आंसर करेगा, अदरवाइज आंसर नहीं करेगा। समझ में आ गया क्या, बिल्कुल आ गया। मतलब कि मॉलिक्यूल की स्क्रीनिंग कर सकता है ये, क्लिनिकल जो ट्रायल है उसको थोड़ा सा फास्ट कर सकता है। क्लिनिकल ट्रायल कब होता है, जब मेडिसिन बन जाती है उसके बाद क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं, ठीक है ना। तो हाँ, ये ट्रायल जल्दी करवा सकता है, सही बात है। सेकंड क्या करेगा, ये ड्रग को रीपर्पस कर सकता है, मतलब कि पुरानी कोई सी मेडिसिन थी वो अब किस नई बैक्टीरिया को किल कर सकता है, सिर्फ ये इतना बता सकता है। जैसे कि पुरानी कोई, जैसे कि 10 साल पुरानी कोई मेडिसिन बनी थी, 20 साल पहले मेडिसिन बनी थी, और आज कोई नई बीमारी आ गई, जैसे कोरोना वायरस नया आया था चर्क से, स्वाइन फ्लू अचानक से नया आया था, वैसे अगर कोई नया बीमारी आती है तो क्या पुरानी वाली मेडिसिन इन नई बीमारियों को खत्म कर सकती नहीं कर सकती, उसका ड्रग का रीपर्पस कर सकता है, मतलब कि पर्पस बता सकता है कि नया पर्पस क्या काम आ सकता है। ठीक है, टेक्स टॉक्सिकोलॉजी प्रेडिक्शन कर सकता है। टॉक्सिकोलॉजी का मतलब होता है जहर, जैसे कि भाई कि इसको किस सांप ने काटा है, तो पता, पहले तो पता पड़ेगा किस सांप ने काटा है, तभी मेडिसिन मिलेगी ना, कि रेड स्नेक ने काटा है, कोबरा ने काटा है, किसने काटा है। तो ये टॉक्सिकोलॉजी में हेल्प कर सकता है कि हाँ, कि अगर ये वाले बाइट से, इसका मतलब कि ये वाले बाइट्स तो रेड स्नेक के होते हैं, तो फटाफट रेड स्नेक का इसको इलाज मिल जाएगा, वो जान बच सकती है। टॉक्सिकोलॉजी समझ में आ गया ना, जहर पता लगाना। डाटा क्लीनिंग में काम आ सकता है, मतलब हज़ारों डाटा दे देंगे, थोड़ा सा क्लीन कर सकता है बस। ये कहाँ यूज़फुल नहीं है कोई नई मेडिसिन बनाने में। नई मेडिसिन समझ में आ गया ना, मतलब कि ए कब काम करेगा, जब हम पहले मेडिसिन का नाम बता देंगे, उसका मॉडल बना देंगे, तभी आंसर करेगा। तो जब हमने बना ही दिया तो उसकी नीड का है ये कि, ठीक है। ब्रेक थ्रू बायोलॉजी क्रैक करना इसको बिल्कुल नहीं आता, ब्रेक थ्रू मतलब नई डिस्कवरी करना इसको बिल्कुल नहीं आता। कोर इनसाइट क्या है यहाँ पे, हमने क्या सीखा इसमें कि एआई नॉलेज को रिपीट कर सकता है, सही बात है। हम चैट जीपीटी से आंसर पूछते हैं ना, तो इसे रिपीट करता है, नया नहीं बनाता है, ये क्रिएट नहीं करता है कुछ भी नया। और ब्रेक थ्रू ड्रग्स लॉजिक से नहीं बनते हैं, सही बात है। इसमें ह्यूमन क्रिएटिविटी और चांस का सबसे बड़ा फैक्टर होता है। चांस मतलब कि मिस्टेक का बहुत बड़ा फैक्टर होता है, क्योंकि हम चाहे वो पेनिसिलिन हो चाहे इंसुलिन हो, ये सब कुछ मिस्टेक से बनी थी। यही पूरा आर्टिकल था। थैंक यू।